रंजीत कुमार जी आपके कमेंट पर एक क्यूट सा रिंगटोन लाए हैं। यदि आप लोगों को किसी अन्य नाम का रिंगटोन बनवाना है तो नाम लिखें। मिस्टर रंजीत कुमार जी कहाँ हैं? कोई आपसे बात करना चाहता है, क्योंकि आपका फ़ोन आते ही किसी का दिल खुश हो जाता है। इसलिए देर ना करें। रंजीत कुमार जी अगर सुन रहे हैं तो इतना देर ना करवाएं, जल्दी से फ़ोन उठाकर अपना बात शेयर करें। रंजीत कुमार प्लीज़ पिक अप द फ़ोन।